Hi guys, Madhav this side from Soof Monks band. I am drummer from Soof Monks. और मैं आज आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट लेके आया हूँ जो कि कैहन, और ये क्लैप बॉक्स का कैहन है CB11, और मैं इसी का दूसरा वाला मैं यूज़ करता हूँ। तो आज मैं खुद देखता हूँ कि कैसा ये लगता है और कैसा बजा के देखता है। आज अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। तो देखने में तो काफ़ी ब्यूटीफुल है। इसके सबसे अच्छी चीज़ लगती है कि एक तो काफ़ी बेसी साउंड करता है। मैंने बाकी भी क्लैप बॉक्स के कैहन यूज़ करे हैं, उनकी काफ़ी अच्छा बेसी सा साउंड होता है और काफ़ी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। और इस प्राइस रेंज में मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है ये चीज़ें कि मतलब काफ़ी आप बेस दे रहे हैं और आर्टिस्ट को बजाने में ज़्यादा अच्छा लगता है ऑन स्टेज। ठीक है, तो हम इस पर भी चेक करते हैं। CB11 है ये, और दोबारा से चेक करते हैं। ट्रेबल की साउंड तो बहुत ही बेहतरीन आ रही है इसमें, बट बेस जो कि मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, और इसमें सच में है एक ही बारी मारने पे पता चल गया। काफ़ी बहुत ही बेहतरीन बेस है। मतलब 2 मिनट के लिए मैं भी फंबल कर गया ये सब चीज़ें देखकर। मुझे बहुत ही पसंद आया। और CB11 मैं दोबारा बताऊंगा, क्लैप बॉक्स का है ये कैहन। तो आप एक गाने पे प्ले करके देखते हैं कि कैसा स्वाद आता है। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। सो गाइज, ये था क्लैप बॉक्स का CB11, और मुझे तो बहुत ही पसंद आया पर्सनली। मैंने आपको प्ले करके दिखाया है इसकी बेस, इसकी बिल्ड क्वालिटी और इसका ट्रिपल जो कि स्नेयर जिसको हम कहते हैं, मुझे बहुत ही पसंद आया। मैं ऑन स्टेज भी यही यूज़ करता हूँ, तो आज मैंने सोचा कि आपके सामने अनबॉक्सिंग कर दी जाए। और अगर इसको आपको ख़रीदना है तो आपको गॉमिक जोन के डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाना पड़ेगा, और आपको ये प्राइस में, अच्छे प्राइस में अवेलेबल हो जाएगा। Thank you.